हेलो एवरीवन, वेलकम टू जे एंड के जॉब्स कॉर्नर यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आया है जेकेएसएसबी की तरफ से। टाइपिंग टेस्ट का ये नोटिफिकेशन है। फोर्थ फेज़ के लिए कश्मीर बेस्ड कैंडिडेट्स के लिए है। जूनियर असिस्टेंट और रिलेटेड जितनी भी पोस्ट हैं इन सब के लिए होगा। एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन नंबर 4, 5, 6, 7 ऑफ 2020, इसके अलावा 1, 2 एंड 3 ऑफ 2021। तो इसमें आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया इसका।